कई बार खांसी ऐसी हो जाती है जो कि रुकता ही नहीं, जैसे कि एक बार खांसी स्टार्ट होने से लगातार 1 से 1.5 मिनट तक खांसी होते रहता है, जिसके कारण से आपका चेहरा लाल पड़ जाता है, आप पूरी तरह से पसीने से भर जाते हैं। अगर आपके साथ ऐसा होता है या किसी और के साथ होता है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप आदि ले लें, उसको चिमटे से पकड़कर आग में इसको भून लें और इसको उतार कर इस पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दें, जिससे हल्दी उसमें चिपक जाएगा, और इसको अपने मुंह में रखकर इसको धीरे धीरे चूसें। अगर आप ऐसा 1 मिनट तक करते तो आप देखेंगे आपका खांसी पूरी तरह से आराम मिलेगा और आपको इससे छुटकारा मिलेगा।